फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल खाइए और खिलाइए। और मैं आज आपके लिए सर्दियों के मौसम में जो हमें हमेशा सर्दी खांसी चलता रहता है, विंटर जैसे आती है वैसे ही, तो मैं एक ऐसा होममेड रेमेडी लेकर आई हूँ आपके सामने, जो मैं आज से काफी सालों से मैं ये चीज अपना रही हूँ। तो वो है एक चाय, जो मैं मसाला चाय बनाती हूँ, वो जो कि बहुत ही अलग तरीके से है। और उसमें मैं वो इंग्रेडिएंट्स डालती हूँ जिसके हेल्प से आपको सर्दी और खांसी में हेल्प करेगा, और आपको पीने में भी बिल्कुल बुरा नहीं लगेगा, काफी टेस्टी होगा। यहाँ तक कि आप तो उसको हमेशा ही रोज ही पीना प्रेफर करेंगे। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं मसाला चाय बनाने की रेसिपी। अदरक को हमने घिस लिया है और घिस के इस तरीके से रख लिया है। हम ले लेंगे दालचीनी, इसे हम तोड़ेंगे नहीं, इसे इसी तरह सेगा डालेंगे क्योंकि ज्यादा रहने से इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता, फिर आप पी भी नहीं पाएंगे चाय को। फिर हमने यहाँ पे इलायची ले लिया है, जो कि हमने 2 इलायची को लेके कूट लिया है। फिर यहाँ पे मैंने 1 लौंग ले लिया है, लौंग को भी मैंने हल्का सा कूट लिया है। और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है गोल मिर्ची, जो कि ज़रूर डालें, ये काफ़ी अच्छा है आपके हेल्थ के लिए। ये गोल मिर्ची की वजह से ही हमें खांसी नहीं होती, खांसी सर्दी काफ़ी स्टॉप करता है, ये प्रिवेंट करता है। और जो हमारे यहाँ दालचीनी है, दालचीनी की वजह से सर्दी नहीं होती, तो इसलिए हम दालचीनी डालेंगे। और अदरक तो आपको मालूम ही है कि हम तो बहुत फ्रीक्वेंटली हमारे चाय में यूज़ करते रहते हैं, इसकी वजह से सर्दी को काफ़ी प्रिवेंट करता है अदरक। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं मसाला टी बनाने का प्रोसेस। तो आपको तो मालूम ही है, चाय में दूध और पानी और शक्कर जाता है, तो वो तो हम जैसे हम डालते हैं रेगुलरली वैसे ही हम डालेंगे, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं चाय बनाना। क्योंकि हम 2 लोग के लिए चाय बना रहे हैं, 2 मेंबर्स के लिए, इसलिए मैं इस कप के हिसाब से 1 कप मैंने पानी डाल लिया है और 1 कप मैं दूध डाल के उसको बराबर कर लूँगी। तो पहले हमने यहाँ पे डाल लिया है पानी, जो कि 1 कप है। उबलते हुए पानी में मैंने चाय पत्ती डाल दिया है, और पत्ती डालने के बाद जो भी हमारे मसाले हैं उन सभी को मैं डाल दूँगी। तो हम सबसे पहले यहाँ पे डाल लेंगे अदरक, फिर जो हमने खड़ी दालचीनी है वो डाल देंगे, फिर बाकी का जो मसाला है उसे मैं सीधा प्लेट उठाकर डाल दूंगी। सारे मसाले डालने के बाद इसको हम थोड़ा सा हिला लेंगे इस तरीके से, और इसे थोड़ा अच्छे से पकने देंगे ताकि इसमें का सारा जो भी रस है वो पानी में उतर जाए। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें स्वाद अनुसार चीनी डाल दिया है और शक्कर डाल दिया, और इसको काफ़ी टाइम हो गया है उबलते हुए। तो अब हम इसमें दूध डाल देंगे, जो हमने 1 कप दूध ले लिया है उसको डाल देंगे, और दूध डालने के बाद इसे अच्छे से पकने दें। थोड़ा सा और हिला दें इसे और इसे पकने दें। इसमें आप चुटकी भर हल्दी भी डाल सकते हैं, क्योंकि हल्दी भी एंटीबायोटिक की तरह काम करता है, तो हल्दी भी डाल सकते हैं आप, वो भी काफ़ी आपको हेल्प करेगा सर्दी से फाइट करने के लिए। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो चाय हमने दूध डाल दिया था, अब ये पक रहा है। इसे थोड़ा सिम और थोड़ा वैसे बढ़ा के इसे अच्छे से पका ले, क्योंकि मुझे तो ऐसे ही अच्छा लगता है, काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है चाय में। तो इसको इस तरीके से बढ़ाइए, फिर कम करिए, बढ़ाइए और कम करके उसको अच्छे से पका लीजिए। फिर थोड़ी देर में आपका चाय है बिल्कुल अच्छे से थोड़ा गढ़ा जाएगा और बन के रेडी हो जाएगा। तो अब हम इसको फिर सर्व कर लेंगे 1 कप में। फ्रेंड्स, हमने अपना जो चाय है उसको सर्व कर लिया है, मसाला टी है। इसे पिए और ठंडी से बिल्कुल दूर रहे, नहीं तो आपको सर्दी होगा, नहीं तो खांसी। तो हमें देखते रहिए फ्रेंड्स, आने वाले सारे वीडियोस के लिए हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। खाइए और खिलाते रहिए।